नमस्कार, सृष्टि योगा में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे गिलोय और ऐसी बहुत से इंग्रीडिएंट डाल के एक ऐसा पावरफुल काढ़ा जिससे कि क्या होगा कि आपके जो मौसमी बुखार और जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो काफ़ी जल्दी आपको निजात मिलेगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा गिलोय है इसको क्या करेंगे, हम आप कूट लेंगे और बहुत ही अच्छे से, या फिर आप मिक्सी में भी पीस सकते हैं। तो यहाँ पे हमें अपना काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन लेंगे और इस बर्तन में एक मीडियम साइज़ का ग्लास होगा जिसमें 1 ग्लास पानी लेंगे। इसको क्या करना है आपको कि इस मीडियम ग्लास पानी को जब ये आधा हो जाए उबलते-उबलते, तो ये हमारा काढ़ा तैयार हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, कोई मीडियम ग्लास लेना है और पूरा 1 ग्लास पानी ले लेना है। तो इसमें हमारा जो पहला इंग्रेडिएंट होगा वो होगा हमारा गिलोय। गिलोय आपको मालूम ही है कि इसको हमें क्या करना है, बहुत ही अच्छे से पीस लेना है। तो ये मैंने इसमें कूटा है थोड़ा सा। आप चाहे मिक्सी में भी कर सकती हैं या फिर ऐसे ही कूट सकती हैं। कूटेंगी तो ज़्यादा बेटर रहेगा। उसके बाद हमें लेना है तुलसी। तो मैंने इसमें तुलसी और आपका जो गिलोय है डाल दिया है। और उसके बाद हमारा जो तीसरा वो है हमारा हल्दी। आपको मालूम ही है ये एंटीबायोटिक होता है और बहुत ही अच्छा होता है। आप इसको ज़रूर डालेंगे। इसको क्या करना है, हाफ टी स्पून ही लेना है। तो यहाँ से मैंने ले लिया है हाफ टी स्पून टर्मरिक। इसको आप इसमें डाल देंगे। और ये हमारा जो चौथा इंग्रेडिएंट है वो है हमारा सौंठ। आप पिसी सौंठ भी ले सकती हैं या फिर बाज़ार से आप सौंठ ला के इसको घर में पीस भी सकती हैं। तो मैंने बाज़ार से लेके और इसको पीसा है। तो इस ये भी बहुत ही गर्म होता है। ये हमारे जो बैक्टीरिया होता है उनको नष्ट करता है। तो हमें भी इसको क्या करना है, इसकी क्वांटिटी भी हमें हाफ टी स्पून ही लेना है। तो ये है इसकी क्वांटिटी, हाफ टी स्पून हमारा हो गया सौंठ। उसके बाद जो हमारा पांचवा इंग्रेडिएंट है वो है आपका गुड़। आपको मालूम ही है कि जो गुड़ होता है ये भी गर्म होता है और ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इसमें आयरन होता है और हमारे पहले जो पूर्वज थे इसका काफ़ी इस्तेमाल करते थे। तो हमें काढ़ा बनाने के लिए इसमें गुड़ भी ऐड करेंगे। तो ये हमारा गुड़ हो गया। ये है हमारा जो छठा इंग्रेडिएंट है वो है अजवाइन। अजवाइन भी आपको मालूम ही होगा एंटीबैक्टीरियल होता है और इसमें बहुत ही गुणों से भरपूर है। ये भी गर्म होता है। तो हमारे जो मौसम चेंज हो रहा है उसकी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है। तो हमें काढ़े में इसको भी ऐड करना है। ये भी हाफ टी स्पून ही लेंगे। और यहाँ पे हमारा जो सातवां इंग्रेडिएंट है वो है लौंग। आपको मालूम ही है कि जो लौंग है ये भी एंटीबैक्टीरियल है, एंटी फंगल है और ये हमारे जो शरीर का इम्यूनिटी है उसको बूस्ट करता है। तो हमें क्या करना है कि लौंग को भी पीस के एक फाइन पाउडर बना के इसको आपको डालना है इसमें। उसके बाद हमारा जो आठवां इंग्रेडिएंट है वो है आपका काली मिर्च। काली मिर्च बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। ये हमारे शरीर को इम्यूनिटी जो होता है उसको बूस्ट करता है और एंटी बैक्टीरियल और फंगल ही होता है। आप इसको क्या करेंगी, एक फाइन पेस्ट बना के इसमें ऐड करना है। इसके बाद जो हमारा नवा इंग्रेडिएंट है अ, वो है हमारा नमक। नमक आपको मालूम ही है कि ये हमारी जो गले में हिचकिचाहट है या फिर प्रॉब्लम है उनको कम करता है। नमक भी एंटी फंगल होता है, एंटी बैक्टीरियल होता है। तो इसको भी क्या करना है, आपको हाफ टी स्पून ही इसको आप काढ़े में ऐड करें। यहाँ पे हमने लिया है दालचीनी। ये भी क्या है, काफ़ी गर्म होता है। इसको भी हम क्या करेंगे, अपने
जो काढ़ा है उसमें ऐड करेंगे। इसको आपको क्या करना है, आप क्वांटिटी लेनी है कम से कम 2, ज़्यादा नहीं लेंगे। इसको आप पीस लेंगे, ठीक है, या फिर जो कूटने वाली होती है उसमें कूट के छोटे-छोटे पीसेस करके भी इसको आप डाल सकते हैं। उसके बाद है हमारा जो घर में नॉर्मल मिलता है, इसका यूज़ हम लोग क्या चाय में डाल के यूज़ करते हैं, आपको मालूम इसके फ़ायदे। इसको भी क्या करना है, आपको अपने जो काढ़ा है उसमें यूज़ करेंगे अदरक जी। अदरक एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल होता है, ये हमारे खांसी और गले को काफ़ी राहत देता है। तो हम इसको भी क्या करेंगे, पहले इसको पीस लेंगे या फिर जो आपकी कुटनी होती है उसको कूट लेंगे, उसमें डाल देंगे आपको। तो यहाँ अदरक को आप अच्छे से कूट लें और कूटने के बाद इसको अपने काढ़े, तो ये हमारा अदरक जो हम अपने काढ़े में ऐड करेंगे, काफ़ी फ़ायदेमंद है। हमारी रसोई से ही हम अपना जो घर का पावरफुल काढ़ा है बना सकते हैं। तो आगे देखिए कौन सा हमारा नया इंग्रेडिएंट। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है मेथी, मेथी दाना। जी हाँ, मेथी दाना है, ये अपने आप में ही बहुत गर्म होता है, आपको मालूम ही है। ये भी एंटी फंगल है, एंटी बैक्टीरियल होता है। इससे क्या होता है कि जो हमारे गले में हिचकिचाहट है या फिर खांसी है, आपको जुकाम है, इससे क्या होगा, आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। तो हमें अपने काढ़े में इसको भी ऐड करना है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले इसको अच्छे से फाइन पेस्ट बना लेना है। तो क्या करेंगे आप, या तो अपना मिक्सर ग्राइंडर यूज़ करें या फिर आप कूट सकते हैं तो कूट लें, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको कूट के ही डालने वाली हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आपकी बड़ी इलायची। जी हाँ, बड़ी इलायची भी आपको मालूम है मसालों में डाला जाता है। ये भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और ये काफ़ी गर्म होता है। तो इसको भी क्या करेंगे, आप कूट लेंगे अच्छे से और इसको अपने जो आपका काढ़ा है उसको इसी में ऐड कर देंगे। तो हमारा ये काढ़ा जो है काफ़ी पावरफुल होगा और आपकी जो मौसम चेंज हो रहा है, फंगल इन्फेक्शन होते हैं, तो इससे आपको बहुत ही आराम मिलेगा। तो ये हमारा है बड़ी इलायची, इसको क्या करेंगे, इसी में ऐड कर देंगे। तो ये हमारा जो है काढ़ा 1 गिलास हमने डाला था, तो ये उबलते उबलते जब ये आधा रह जाए तब समझो हमारा काढ़ा तैयार हो गया। इसको स्लो फ्लेम में ही रखना है, आपको तेज़ नहीं करना है, मतलब लो टू मीडियम ही रखना है। तो ये काढ़ा बहुत ही पावरफुल है, आप इसको यूज़ करके देखें। घर में जो मौसम चेंज हो रहे हैं, बच्चे, घर के बूढ़े जो बीमार हो जाते हैं, बुखार हो जाता है, इससे क्या होगा, जुकाम बुखार सब ठीक होगा। ये 100% यूज़ किया हुआ है। प्लीज़ इसको ज़रूर यूज़ करके देखें एक बार। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड अगर आपको कोई भी क्यूरीज हैं, कोई प्रॉब्लम्स हैं, कोई क्वेश्चंस है तो ज़रूर आप मेरे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।